समीर है। आज हम बायोमेट्रिक इंस्टॉल करने जा रहे हैं। तो चलिए इसको अनपैक करते हैं। हमें इसके अंदर बायोमेट्रिक मशीन, चार्जर केबल, वॉल माउंट और चार्जर टॉप मिलता है। ये इसका वारंटी कार्ड और ये गाइड है वॉल माउंट के लिए। चलिए ऑन करते हैं इसको। ऑन हो चुका है, तो अब हम इसमें पहला सेटअप करते हैं। सेटअप एज न्यू, डोंट यूज एनी नेटवर्क, नेक्स्ट। यहाँ पे हम ये सिलेक्ट करते हैं। कॉल करते हैं। हम इस स्कूल में इंस्टॉल करने जा रहे हैं, इसलिए मैं स्कूल लिख रहा हूँ। आप कुछ भी लिख सकते हो। हमारा डिवाइस रेडी हो चुका है, तो अब मैं कुछ एप्लीकेशन इसमें डाल रहा हूँ। अभी हम इसमें एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रहे हैं। 3 एप्लीकेशन टोटल इसमें इंस्टॉल करनी है। एप्लीकेशन का नाम आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद आपको अपने हिसाब से ये वॉल पे माउंट करना है। इसके बाद एक्टिवेशन कोड एंटर मांगेगा ये, तो ये कोड आपको मिलेगा हेड ऑफिस से। आपको अपने 8 डिजिट आधार कार्ड नंबर रजिस्टर करना होता है, तो वो रजिस्टर करने के बाद इसमें एंटर करना होता है। एंटर करने के बाद आपको अपना थंब देना होता है या कोई भी फिंगर इसमें देनी होती है, तो आपकी अटेंडेंस हो जाएगी। If you like our videos, please subscribe and share.